तो भाइयों, अगर आपकी भी गाड़ी में गेट खोलने पर ऐसा आवाज आता है, एक सेकेंड। तो अगर ऐसा आवाज आपकी गाड़ी में भी आ रहा है तो आप जस्ट एक हार्डवेयर पे जाना है, उनसे मांगना है ये क्या है? ये है WD-40। ये क्या करता है कि ये जहाँ भी कोई रस्ट या जंग लगा रहेगा, वो इसको उसको ये फ्री कर देता है। तो आपको क्या करना है, ये जो पार्ट दिख रहा है आपको, इसकी वजह से ये आवाज़ आता है। तो इस पे क्या करना है आपको, ये हल्का सा यहाँ पे लगा देना है चारों तरफ, और कम से कम 2-3 बार गेट बंद करके खोलना है। उससे क्या है कि जितना भी वो रहेगा उसका केमिकल वो अच्छे से लग जाएगा। तो अभी आप यहाँ पे देखोगे तो वो प्रॉपर एकदम उस पे लग चुका है, और अब ये आवाज़ नहीं आएगी। देखो, तो ये इंस्टेंटली काम करता है। और ये मतलब आप इसको सिर्फ यहाँ पे यूज़ नहीं कर सकते, आप इसको ये जो रबर्स है इस पे भी यूज़ कर सकते हो, क्योंकि क्या है, गर्मियों में या कहीं किसी भी सीज़न में ये कड़क हो जाते हैं। तो इस पे भी अगर आप ऐसा स्प्रे करोगे तो ये भी सही से काम करने लगते हैं। और हम इस WD-40 से क्या क्या कर सकते हैं, आप कमेंट पे ज़रूर बताइएगा।